प्रभाग क्रमांक एकोणीसमधल्या ए टू झेड किराणा ते हॉटेल हॉटेलपर्यंतच्या रस्ते कामाचं माजी आमदार फारुकशाह यांच्या हस्ते उद्घाटन करण्यात आलं गेल्या अनेक दिवसांपासून या भागात रस्ते नसल्याने नागरिकांना अनेक अडचणींचा सामना करावा लागत होता नागरिकांच्या तक्रारीची फारुख शाह यांनी दखल घेतली पंचवीस लाख रुपये खर्चाच्या रस्ते कामाचं उद्घाटन माजी आमदारांच्या हस्ते करण्यात आलं ये ने के काम नहीं हो रहे में एक भी गली का एक भी रुककर का काम नहीं हो पा रहा है अगर अपनों को सत्ता में रहना है आज अजीत दादा की पार्टी जो है वो सेक्युलर पार्टी है सभी धर्म को लेके चलने वाली पार्टी है और आने वाले दिनों में अगर, अगर अपनों को विकास का रथ जैसा चल रहा था चार पाँच साल तक वैसा ही अगर अगर अपनों को आगे बढ़ाना है तो आमदार साहब को बहुत टेंशन से बहुत सोच समझ के ये डिसीजन लेना पड़ा कि अपने आवाम के लिए अपने लोगों के लिए अगर मुझे खिदमत का मौका फिर से अगर मिलता है या आज ये मेरे ओम तवाम ने आवाम ने मेरे ऊपर जो भरोसा किया हुआ है वो भरोसा अगर उनका वैसा ही कायम रखना है तो मुझे सत्ता में रहना और सत्ता में रह के ऐसा ही मैं विकास की गंगा फिर से बहाता चलूं और अपने इलाकों को तरक्की की कामयाबी पे लेखते वक्त पहुंचाने हैं तो आपको अमदार साहब का और दोबारा साथ देना पड़ेगा देना चाहिए मैं आप लोगों के रिक्वेस्ट करूँगी कि आने वाले दिनों में जैसे आपने जैसा भी पिछले पांच साल छह साल संभाला आने वाले दिनों में भी आप फारूक साहब को वैसा ही संभालेंगे आने वाले दिनों में आप उनके हाथ मजबूत करेंगे ज्यादा से ज्यादा तादाद में आप उनके साथ खड़े रहेंगे जाते जाते मैं इतना ही कहूंगी तरक्की की फसल अगर मैं भी काट लेता थोड़े से तलवे अगर मैं भी चाट लेता मेरे लहजे में जी हुजूर न था इतना ही मेरा कसूर था अगर मैं भी हो जाता मैं भी बेजान बे हो जाता बेईमान तो मैं कब का शातिर हो जाता मैं कब का शातिर हो जाता आता बात क्रमांक 21 देते हेड किराना सेट किराणा पासून ते बुसरा हॉटेल पर्यंतचा रंदाचा संकटीकरणाचा शुभारंभ आज माझास्ते करण्यात आलेला आहे हा प्रभाग खरंतर अनेक वर्षापासून सर्व सोईसुविधांपुर वंचित होता और हा प्रभागत तो कोई सुविधा न होत ज्यादा हा एरियात आमसे कराड़ी जे कार्यकर्ते हैं प्यारेलाल दादा पिंजारी तसेज माजी पठान प्रतीक पठान सोहेल काजी समीर भाई अनेक आनेकनीक मगनी के होती आ निमित्ता मी हा प्रभाग क्रमांको एकोनास देते आजपर्यंत एकशे पंधरा कोटी रुपयांचे काम केलेले आहे आणि आज पण एक पंचवीस लाख रुपयाचा कामाचा शुभारंभ माझ्या हस्ते करण्यात आलेला आहे आज यावेळी माझ्यासोबत आमचे महिला अध्यक्ष आमची दीपा मॅडम तसेच महात्मा मॅडम अकिला मॅडम आमचे फुदेलबाई बेकरीवाले आणि अनेक अने कार्यकर्ते यावेळी माझ्यासोबत उपस्थित आहेत